जो चोर गाड़ियों को चोरी करके ले जाते हैं, आज उनके गाड़ियों का पाप डे बनेगा। आओ देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी की लगता है। यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा मुझे इग्नोर मत करना। जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं उसे पास कर दूंगी, लेकिन तुम्हें मेरा भी एक काम करना होगा। बस तुम सच्चे दिल से इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट बॉक्स में जय माँ सरस्वती लिख दो। और जो इतना भी नहीं कर सकता है वह इस वीडियो को यहीं पर छोड़ दे। और इसका तो पापड़ी बन गया।